जय मां शारदा। कैसे हैं आप सभी? क्या आपको पता है आपके घर में लगा दरवाजा और खिड़की आपकी आर्थिक स्थिति को क्षति पहुंचा सकता है और घर में तरह तरह की कलह उत्पन्न कर सकता है। अगर आप नहीं जानते तो यह वीडियो ज़रूर देखें। घर में जितने भी दरवाजे और खिड़कियां हों उनमें तेल अवश्य डालते रहना चाहिए, क्योंकि उनके खुलते और बंद होते समय जो आवाज़ होती है उससे घर के अंदर कलह उत्पन्न होती है, साथ ही साथ धन का अभाव भी बना रहता है। जय मां शारदा।